Pooja plastic bottles fit every lifestyle, leak-proof, durable and made from 100% safe virgin plastic. Pooja plastic bottles. Sip smart, sip fresh. इधर रायगढ़ जिले में स्कूल खुलने के पहले बड़ी चिंता सामने है। जिले में 585 से ज्यादा स्कूल भवन जर्जर हैं। उनकी मरम्मत के लिए शिक्षा विभाग ने 1.25 करोड़ रुपए का फंड दिया। प्राथमिक और मिडिल स्कूलों में 80,000 और हाई स्कूल के लिए 1 लाख रुपए का बजट दिया गया। विपक्ष ने इसे नाकाफी बताया, बच्चों की सेफ्टी पर सवाल उठाए। शिक्षा विभाग कहता है कि राशि छोटे मोटे मरम्मत कार्यों के लिए, बड़े कामों के लिए अतिरिक्त फंड की मांग की गई है। यानी कि आने वाले जो नया शिक्षा सत्र है उसमें बच्चे फिर से जर्जर और स्कूल में पढ़ने के लिए बाध्य होंगे। कहीं पानी गिरेगा, कहीं छत टपकेगी और कहीं छत भी गिरेगी। तो सरकार चाहती ही नहीं है कि यहाँ छत्तीसगढ़ में शिक्षा का स्तर सुधरे। निर्देश पे ही पूरे जिले से जर्जर भवनों की सूची प्राचार्यों की बैठक में भी, विकासखंड शिक्षा अधिकारियों की बैठक में भी और विकासखंड शोध समन्वयकों की बैठक में भी ली गई है और बहुत जल्द ऐसे जर्जर भवनों के सुधार के लिए आवश्यक जो राशि हो प्रदान करके उनके सुधार हेतु कार्य किए जाएंगे।